Now, one more point I want to discuss here is that obviously this point is a real point, and keep in mind that this principal focus we will always represent it with capital F. So if I'm representing it with capital F, if I'm writing capital F, that means it's a principal focus. Keep in mind that is a point basically. ये एक point है. और अगर मैं small f लिख रहा हूँ, that means it's a length, यानी कि focal length, right? So small f से हम focal length denote करेंगे and point से हम principal focus denote करेंगे. I hope this is clear, right? So let's see. So first of all, everything I have written down here, right? So if you want, you can copy it. Now let's talk about convex mirror. Now, so how do we define the principal focus of convex mirror? Suppose this is my convex mirror. So the outer part of this convex mirror is reflective, yani ki iski reflection idhar se ho rahi hai, right? And you can see that because if you try to complete this curvature, to aapko dikhega that iska center idhar se aa raha hai, right? This is its center, right? So and obviously this would be its pole. Ye iska pole hoga yahan pe. Now let's draw a principal axis through these points. Okay, now let's suppose we have a parallel beam of light incident on it. Is कॉन्वेक्स मिरर पे हमने पैरेलल बीम ऑफ लाइट इंसिडेंट करवाई है. दिस इज आवर कॉन्वेक्स मिरर. हाउ डू आई नो इट्स अ कॉन्वेक्स मिरर? बिकॉज जो इसका रिफ्लेक्टिंग साइड है उसके पीछे सेंटर ऑफ कर्वेचर है, राइट? तो जैसे ही मैंने इस पे पैरेलल बीम ऑफ लाइट इंसिडेंट करवाई, बिकॉज इट्स अ डाइवर्जिंग मिरर, तो ये क्या करेगा? ये रेज को डाइवर्ज कर देता है, राइट? इट रेज को डाइवर्ज कर देता है, सो इट विल डाइवर्ज द रेज, राइट? Now what happens that as the rays are diverging, obviously they can't form a focus. क्योंकि rays diverge हो रही हैं, वो कहीं पर meet नहीं करेंगी, तो वो focus नहीं बनाएंगे. तो हम क्या करेंगे, हम इन diverging rays को पीछे से produce करके एक जगह meet करवाते हैं. So let's suppose मैं इनको पीछे से यहाँ से produce कर रहा हूँ. So मैंने इनको यहाँ से produce किया ऐसे, and the meet somewhere here. तो यहाँ कहीं meet कर रहे हैं इस पॉइंट पे, ये है पॉइंट ऑफ मीटिंग. अच्छा, ये यहां से डाइवर्ज हो रही थी एंड ये ऐसे डाइवर्ज हो रही थी, ठीक है. सो एट दिस पॉइंट दे आर मीटिंग. सो द पॉइंट एट विच दे आर मीटिंग इज नोन एज प्रिंसिपल फोकस. ओके, सो हमने यहां प्रिंसिपल फोकस की बात कर ली. नाउ As the rays were not actually meeting at this point, इस point पे actually rays meet नहीं कर रही थी, because obviously वो diverge हो रही थी, तो हम क्या कहेंगे, इस point को real के बजाय virtual कहेंगे. And I hope you understand why. We will call this point as virtual point, because rays actually में वहाँ meet नहीं कर रही थी. और एक तरीका देखने से आप पता लगा सकते हैं, because these rays जो मैंने ये पीछे produce करके बनाई है, मैंने इनको dotted बनाया है, solid नहीं बनाया, dotted बनाया. तो इसका मतलब ये actual rays से नहीं बनी है, ये पॉइंट एक्चुअल रेज से नहीं बनाया है, इसीलिए मैं इसको कहूंगा वर्चुअल पॉइंट. एंड द डिस्टेंस फ्रॉम पोल टू दिस पॉइंट प्रिंसिपल फोकस, इसको मैं कहूंगा फोकल लेंथ, इसको मैं कहूंगा फोकल लेंथ ऑफ द कॉन्वेक्स मिरर. सो यू अंडरस्टैंड दैट इन कॉन्केव मिरर जो आपका प्रिंसिपल फोकस है, इट लाइज इन फ्रंट ऑफ द मिरर. और अगर मैं कॉन्वेक्स मिरर की बात करूं, दिस प्रिंसिपल फोकस लाइक द सेंटर लाइज बिहाइंड द मिरर. सो आई होप दिस इज क्लियर. Now let's talk about the ray diagrams. ठीक है, so everything I have written down here. If you want, you can pause it and copy it down. Right? Okay. Now let's talk about ray diagrams. Now ray diagrams in case of first we will talk about concave mirror. It's a very easy thing. So for example, if the rays are traveling, suppose let me make a simple example. Suppose ये मेरे पास एक concave mirror यहाँ पे मैंने draw किया है. So let me draw the proper points first. This is our pole and this is here center of curvature, and this line, dotted line, is our principal axis. How do you draw principal axis? So keep in mind the principal axis will always be drawn one larger line, one smaller line, one larger line,
one smaller line, one larger line, one smaller line, one larger line. So it's a way of drawing excesses. इस तरह से आप excesses को draw करते हैं. Anyways, so let's see how the rays are behaving. So we have only four ray diagrams. They are very simple. First one is when the rays are parallel to principal axis. So can we have more than four rays? Yes, we can have more than we can have infinite number of rays coming at different angles. But they are not, we don't call them standard. हम उनको standard नहीं बुलाते. Infinite तरीके से rays आ सकती हैं, लेकिन हम उनको standard नहीं बुलाएंगे. If you want, you can try that in laboratory. आप experimentally यानी practically उसको try कर सकते हैं. But the problem there is that उनको angle of incidence, angle of refraction निकालने में बहुत time लग जाएगा. So that's why हमने कुछ चार rays को रट लिया है simple तरीके से. In fact, तीन rays proper है, चौथी थोड़ी सी ऐसे ही हम लिख देते हैं, बट वी नेवर यूज इट. बट स्टिल कीप इन माइंड दैट ये जो चार रेज हमने रे डायग्राम्स हमने बनाई हैं, ये बहुत सिंपल है. दैट्स वाई हमने इनको इस तरह से रट लिया है. यू डोंट नीड एनी अदर इक्विपमेंट अदर देन द स्केल इसको ड्रॉ करने के लिए. सो इमेजिन वी हैव अ पैरेलल रे, राइट, अ रे पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस. सो व्हाट हैपेंस, अच्छा मैं भूल गया एक चीज, सो दिस इज योर प्रिंसिपल फोकस. सो व्हाट हैपेंस आफ्टर स्ट्राइकिंग द मिरर, प्लीज कीप इन माइंड जब आप रे ड्रॉ कर रहे हैं, आप जिस पॉइंट पे इसको इंसिडेंट करवा रहे हैं उसी पॉइंट से रिफ्रैक्ट करिएगा. ऐसा नहीं करना कि प्लीज कि यहां आपने रे लगा दी, ठीक है, इंसिडेंट यहां पे हो रही है और आप यहां से रिफ्रैक्शन कर रहे हैं. दिस इज नॉट गोइंग टू हैपन. ऐसा नहीं होता. जहां आपने रे को इंसिडेंट करवाया है एग्जैक्टली वहीं से रिफ्लेक्शन होगी. सो द रे इज कमिंग और इस पॉइंट, सपोज लेट मी कॉल दिस पॉइंट बी, इस पॉइंट बी पे इंसिडेंट हो रहा है, राइट. सो क्या होगा, वहीं से रिफ्रैक्ट होके इट गोज टू द फोकस. ये फोकस के थ्रू जाती है, रिफ्लेक्ट होगी मिरर से और फोकस के थ्रू हो जाएगी, ठीक है. सो व्हाट इज द लॉ, लॉ इज वेरी सिंपल. इफ ए रे इज पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस तो आफ्टर रिफ्लेक्शन इट गोज थ्रू फोकस. ये फोकस के थ्रू जाती है रिफ्लेक्शन होने के बाद. सिंपल, रे पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, इट गोज थ्रू फोकस. नेक्स्ट, लेट्स मूव फॉरवर्ड. सो दिस इज माय फर्स्ट लॉ और रे डायग्राम, दैट इफ ए रे इज पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस इट गोज थ्रू प्रिंसिपल फोकस. यू कैन अगेन सी हियर कि मैंने सेंटर ऑफ कर्वेचर से एक नॉर्मल ड्रॉ किया है. रिमेंबर दिस इज प्रॉपर वे टू डू इट बेसिकली. कि आप क्या करते हैं बेसिकली, आप क्योंकि आपने एंगल ऑफ इंसिडेंस, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन वगैरह सब चीज़ें पढ़ी हैं, सो आप उनका यूज़ कर सकते हैं. यहाँ पे बेसिकली हो क्या रहा है, सपोज इफ दिस इज योर व्हाट डू यू कॉल इट कॉनकेव मिरर. सो इफ द रे इज कमिंग लाइक दिस पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस एंड दिस इज योर सेंटर ऑफ कर्वेचर, दिस इज योर पोल, सॉरी दिस इज योर फोकस, दिस इज योर पोल. सो आप क्या कर रहे हैं, आप पहले इस पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पे यू ड्रॉ ए नॉर्मल. आप एक नॉर्मल ड्रॉ करते हैं. कैसे, आपको पता है अगर आपके पास एक सर्कुलर सरफेस है तो उस पर नॉर्मल कैसे ड्रॉ करते हैं. यू हैव लर्न दैट इन अर्लियर क्लासेस कि जो भी आप रेडियस ड्रॉ करेंगे फ्रॉम द सेंटर, वो हमेशा उस पॉइंट ऑफ सर्कमफ्रेंस पे, जहाँ पे भी उस सर्कमफ्रेंस पे वो इंसिडेंट होगा, वो या कट करेगा, इंटरसेक्ट करेगा, उस पॉइंट पे वो हमेशा नॉर्मल होता है. तो अगर मैं ये सेंटर से एक रेडियस ड्रॉ कर रहा हूँ एट द पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, तो ये पॉइंट पे ये रेडियस एक्चुअली नॉर्मल होता है, राइट. तो हमें पता है एंगल ऑफ इंसिडेंस इज एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के बराबर होता है. तो आप यहाँ देखें कि आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया, राइट, एंड देन इक्वल ही एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी बनता है. तो आप इसको जब रिफ्लेक्ट करेंगे तो आपको एग्जैक्टली जितना आपने एंगल ऑफ इंसिडेंस बनाया था उतना ही एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन बनाना है मेजर करके. तो यू विल सी दैट इट गोज थ्रू द फोकस, ठीक है. मैथमेटिकली अगर आप करना चाहें तो ऐसे हैं. इफ यू वांट टू रिमेंबर इट देयर इज नो प्रॉब्लम. आप याद रख सकते हैं दैट इफ ए रे इज पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्लेक्शन इट गोज थ्रू द फोकस. सेम लॉजिक हम सब चीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं और सब चीज पे ये वर्क करेगा. नाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड एंड सी द अदर वन. सो इफ वी हैव अ रे दैट इज पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर, अगर कोई रे सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास कर रही है तो वो सेंटर ऑफ कर्वेचर के थ्रू ही वापस जाएगी आफ्टर रिफ्लेक्शन. नाउ व्हाट इज द लॉजिक फॉर इट, इसके लिए लॉजिक क्या चीज है, देखिए किस तरह से क्या लॉजिक है इसका. मान लीजिए दिस इज आवर मिरर एंड दिस इज आवर प्रिंसिपल एक्सिस, दिस इज आवर सेंटर ऑफ कर्वेचर, दिस इज आवर फोकस, दिस इज आवर पोल. नाउ लास्ट टाइम वी अभी थोड़ी देर पहले हमने कहा था कि जो भी रे आप सेंटर ऑफ कर्वेचर से ड्रॉ करेंगे और वो सर्कमफ्रेंस पे इंटरसेक्ट कर रही है तो उस पॉइंट पे वो नॉर्मल है. तो ठीक है, अगर ये रे मैं सेंटर ऑफ कर्वेचर से ही ड्रॉ कर रहा हूँ तो इस पॉइंट पे ये नॉर्मल है,
तो याद कीजिए, जब हमने रिफ्लेक्शन पढ़ा था, हमने कहा था कि हम सारी रेज एंगल ऑफ नॉर्मल से ही मेजर करेंगे। तो अगर आप यहाँ देखें, दिस इज माई नॉर्मल एट द पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। तो अगर मैं ये कह रहा हूँ कि ये मेरा इंसिडेंट रे है, दिस इज एंगल ऑफ इंसिडेंस, तो इतना ही एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी बनेगा। बट इफ़ यूर रे इज अलॉन्ग द नॉर्मल, अगर वो नॉर्मल के अलॉन्ग ही है, तो एंगल ऑफ इंसिडेंस बिकम जीरो, तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी क्या बनेगा, जीरो। सेम इज द केस हियर। आप देखें, आपने जो नॉर्मल ड्रॉ करना था, आपका इंसिडेंट रे उसी के अलॉन्ग है, तो एंगल, क्योंकि ये दोनों सेम पाथ पे चल रहे हैं, तो इनके बीच में एंगल जीरो है। तो अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी जीरो होगा। तो दैट मीन्स जिस पाथ के अलॉन्ग आपका ये रे गया है, एग्जैक्टली उसी पाथ को ये वापस फॉलो करेगा। यहाँ कोई रिफ्लेक्शन नहीं होने वाला, सॉरी, यहाँ कोई क्या कहते हैं, बेंडिंग नहीं होने वाली। There is not going to be any angle वगैरह इसमें, because angle zero है तो reflection में भी angle zero ही होगा, it will follow the same path back. Is this clear? Okay, now the third case is basically inverse of first case. Now what is the third case? That if a ray is going through focus after reflection, it goes parallel to principal axis. Now कैसे, यहाँ देखें, तो this is our क्या कहते हैं इसको, mirror, spherical mirror, and this is our एक्सेस। सो वट हैपन्स दैट इफ, आपने पढ़ा था थोड़ी देर पहले, फर्स्ट लॉ में था, रे डायग्राम था, दैट इफ ए रे इज पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सेस, इट गोज थ्रू फोकस, राइट, ये फोकस के थ्रू जाएगा। नाउ इफ आई रिवर्स दिस थिंग, दैट इफ ए रे इज गोइंग थ्रू द फोकस, ऑब्वियसली इट इज गोइंग थ्रू आफ्टर रिफ्लेक्शन, इट विल गो पैरेलल टू द प्रिंसिपल प्रिंसिपल एक्सेस। इज दिस क्लियर? तो इट इज एग्जैक्टली रिवर्सल ऑफ द फर्स्ट रे डायग्राम, exactly reverse. अगर कोई ray parallel to principal axis है, after reflection it goes to the focus. If a ray is going through focus, after reflection it goes parallel to the principal axis. So it is exactly reversal of the first one, right? Now let's talk about the fourth case. That is basically if a ray is oblique to principal axis, it goes obliquely. Sorry, if a ray is oblique at pole, suppose, तो ये obliquely ही जाएगी. Simple. If a ray is coming obliquely, ये obliquely ही जाएगी. So if it is making this angle of incidence here, suppose 30 degree, तो यहाँ भी ये उतना ही 30 degree बना के निकल जाएगा. Exactly same angle. Is this clear? By the way, it is valid for everywhere. So that's why I said that हमारे पास तीन laws हैं जो आप ज़्यादातर use करते हैं, this fourth one you don't use. So it is simply, अगर कोई ray obliquely आ रही है, वो obliquely जाएगी. It is that simple. Okay? So I hope you understood the ray diagrams of concave mirror. In the next lecture, obviously, we are going to discuss about the image cases. So I hope you understood all this, so we can better understand the next lecture. Thank you.